है वो भी पूरे ढक चुका है। मेरे बाद में एक होते होते इसलिए हम लोग एक दिमाग लगाया, क्योंकि वहाँ पे जो लाल पत्थर दिख रहा है वहाँ पे कपड़ा डाला, और पता नहीं जितना भी हो सकता है उसमें डाला कि कम से कम लोग तो इतना समझ सके कि हाँ वहाँ पे खड्डा है। अभी मेरे सामने में बच गया, इसीलिए मैं इतना कर चुका है। चलो वो